पत्नी डांस की रील्स बनाकर सोशल मीडिया पर डालती थी और लोग गंदे कमेंट करते थे। पहले तो पति ने अपनी बीवी को बहुत समझाया कि ऐसा करना ठीक नहीं है, लेकिन बीवी को रील्स बनाने की आदत लग चुकी थी और वो लाख समझाने पर भी नहीं मान रही थी। पत्नी इंस्टाग्राम पे रील बनाती थी तो पति नाराज हो गया, हरिद्वार गया, उसका फोटो पे थूक के उसका फोटो को गंगा में विसर्जन कर दिया। तो मैं उन पति से कहना चाहता हूं कि आप इतना नाराज क्यों हैं? आपकी पत्नी रील बना रही थी, आपकी गांड नहीं मार रही थी। वो लोग मुझे मार डालेंगे, वो लोग मुझे छोड़ेंगे नहीं। सुन सुन, कौन लोग? अरे बड़े खतरनाक लोग हैं।